ऐसे नहीं का हथकड़ी ऐसे धाई दे आराम से। हाँ हैं ट्रेन आए आराम से हथकड़ी निकल जाए दोनों फ्री हो जाए हुई। हाँ यार सही कहा था। हाँ वो तो दिमाग बहुत है। दिमाग बहुत सही है यार। कहो हाँ? एक मिनट सुना। ट्रेन आए तो एक ही आए कि एक ही आए? अबे यार अब जौन ट्रेन चली है ना हाँ ओके हमका लागत है वो लाइन वाला ज्यादा चल एक ही है पे आए। हाँ एक ही पे आए। हम मोरे में पैदा ही ट्रेन एक ही है बताओ तो हम तो नहीं पुरिन जाब।